नमस्कार दोस्तों, मैं हरीश यादव स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल पर। जैसा कि आप लोगों ने टाइटल और थंबनेल में भी देखा कि इसमें आपको देसी बकरी के बारे में एक पूरी जानकारी मिल जाएगी कि देसी बकरी पालन है ना कितना इफ़ेक्टिव है और कैसे किया जाए। तो जो भी किसान दोस्त बिल्कुल अगर नए हैं या बकरी पालन करना चाहते हैं और अभी तक उन्होंने बकरियों के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, तो मेरा ये सजेशन है उनके लिए कि वो अपना जो फार्म है, अपने यहाँ पर पाई जाने वाली जो भी लोकल नस्ल है, देसी नस्ल है, उससे अपना फार्म शुरू करें। बकरियों के बारे में जानें, पहले उसकी बारीकियों को समझें ताकि उनको जो बकरी फार्म में होने वाले लॉसेस जो आते हैं वो कम से कम हो जाएंगे। तो ये जो वीडियो है, ये जो जानकारी है, आपको इस वीडियो में पूरी जो है वो देसी बकरी के बारे में होने वाली है। तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहें। आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि देसी बकरी पालन करके आप कैसे एक अच्छा फार्म शुरू कर सकते हैं, इसकी पहचान क्या होती है, कहां कहां पर क्या क्या नाम से इसको जाना जाता है, इन सारी चीज़ों के बारे में है ना, इसकी दूध देने की कैपेसिटी, इसके मार्केट प्राइस के बारे में एक रिसर्च जो मैंने करी है उसके बारे में आपको मैं बताऊँगा। तो सबसे पहले इसके बात कर लेते हैं कि भाई जो भी देसी बकरी के साथ अपना फार्म शुरू करना चाहते हैं, तो सबसे पहली बात आ जाती है पहचान की। तो पहचान जो होता है, तो इसको जैसे ये मध्य प्रदेश रीजन, महाराष्ट्र रीजन, या ये जो नस्ल है, जैसे मैं कटनी मध्य प्रदेश से हूँ, तो मध्य प्रदेश में जो पाई जाने वाली लोकल ब्रीड है, इसको है ना बेरारी के साथ साथ आपको गौरानी, लाखी इस नाम से जाना जाता है। इनका जो बॉडी वेट होता है वो 1 से 2 साल के बीच में, मतलब कहा जाए तो 1.5 से 2 साल के बीच में 25 से 28 किलो तक का बॉडी वेट हो पाता है। इनका जो कलर होता है वो डार्क ब्राउन के साथ साथ ब्लैक भी मिक्स रहता है। कह सकते हैं कि ब्लैक के साथ जो लाइट टैन और ब्राउन टैन के साथ रहता है, डार्क है ना। ये जैसे आपको वीडियो में देख भी रहे हैं, इनके जो कान का आकार होता है वो छोटे आकार का होता है, जो सींग होते हैं वो भी मध्यम आकार के होते हैं। इनके जो पूंछ होती है वो भी जैसे आपको वीडियो में दिख रहा है वो भी मध्यम आकार की होती है। और ये जो जितनी भी बकरियां आपको दिख रही हैं ये एडल्ट साइज की हैं। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इन बकरियों में कितनी ग्रोथ होती है। तो जो नए फार्मर हैं, जो बकरी पालन में बिल्कुल एकदम नए हैं, तो मेरा ये सजेशन है उनके लिए कि बिल्कुल वो अपने यहाँ पर पाई जाने वाली जो भी लोकल नस्ल है वो उससे आप अपना बकरी फार्म शुरू करें और बकरी फार्म की बारीकियों को जानें, ताकि इन फ्यूचर जब कभी आप हाईब्रिड की नस्ल के साथ अपना फार्म शुरू करें या हाईब्रिड के साथ जाएं तो उसमें आने वाली परेशानियां और जो दिक्कत होने वाली है और जो लॉसेस होने वाले हैं उसको आप रिकवर कर सकेंगे, है ना। उसके क्योंकि आपको बकरी पालन का काफ़ी अनुभव हो चुका होगा और ये आपके यहाँ पर क्लाइमेट में इजीली एडजस्ट हो जाती हैं। मार्केट प्राइस भी बढ़िया रहती है, मतलब कहा जाए तो आपके लोकल मार्केट में इजीली खपत भी हो जाती हैं। तो आप इसके साथ अगर अपना फार्म शुरू करना चाहते हैं तो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होने वाला है। इसमें जो मार्केट प्राइस जो मैंने किसानों से पता की है कि भाई मार्केट प्राइस क्या मिलती है इसकी, तो जो 25 से है ना 28 केजी के बकरे और जो रहते हैं उनकी जो मार्केट प्राइस रहती है वो मैक्सिमम 6000 तक की मिलती है। जो नॉर्मली एक एवरेज रेट लगाते हैं बकरियों और छोटे बच्चों के साथ अगर अपना फार्म शुरू करते हैं, तो जो मार्केट प्राइस मिलेगी आपको 3500 से 4000 के बीच ही मिलेगी। और जो भी ये कह सकते हैं कि लो बजट में आप इसका बिल्कुल फार्म जो है वो शुरू कर सकते हैं। कम कीमत में आप बढ़िया से फार्म शुरू कर सकते हैं इसका, और इसमें आप ज़्यादा संख्या इसमें जो हो जाएगी आपकी कम बजट में ही। अब इसकी बात कर लेते हैं दूध देने की क्षमता की। तो जो दूध देने का पीरियड रहता है वो मान के चलिए 130 दिन का रहता है। इसमें से ये 80 से 85 लीटर दूध देती हैं, मतलब कहा जाए तो आधे लीटर से ज़्यादा एक दिन का इनका रहता है। और जो इनमें मेनली जो बकरों की डिमांड रहती है वो ईद के टाइम पर, उसकी बात कर लेता हूँ। वो थोड़ी से मतलब कहा जाए तो एक एवरेज रखा जाए, अगर इसमें देखा जाए तो एक एवरेज रेट मिलता है अपन को जो 6000-7000 रुपये मिलता है। तो जो भी किसान भाई अपना देसी बकरी फार्म शुरू करना चाहते हैं, देसी की और बकरी पालन में बिल्कुल एकदम नए हैं, तो अपने यहाँ की लोकल बकरियों के साथ बिल्कुल शुरू कर सकते हैं। कम कीमत में एक बढ़िया फार्म जो है उनका शुरू हो जाएगा। और भी देसी गोट एस्टिमेट के बारे में कि कितना बकरी के साथ शुरू करें तो कितना प्रॉफिट कितने टाइम पर होगा, ये वीडियोस और किसानों के वीडियोस मैं आपको लेकर आऊँगा। ये जानकारी, ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। थैंक यू वेरी मच।